हेलो दोस्तों, तो क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। बहुत से मेरे भाइयों ने कमेंट करके पूछा है भाईजान किसी ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताएं जिसमें साउंड इफ़ेक्ट हम अपनी वीडियो एडिटिंग में यूज़ कर सकें। तो आज की हमारी वीडियो है साउंड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो, लाइक और सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती है और मिलती रहेगी। चलती हैं वीडियो की तरफ। I know you hear. You be mumu. What are you running? जो भी आपको साउंड चाहिए अपनी वीडियो के हिसाब से यहाँ से डाउनलोड करके अपनी वीडियो एडिटिंग में लगा सकते हैं जी। रेड कलर का ये डाउनलोड का ऑप्शन है, आपने सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। ये हमारे पास डाउनलोड हो गया, फाइल मैनेजर में आ गया ऑडियो में। अब मैं आपको ये प्ले करके दिखाता हूँ। बेशुमार साउंड इफेक्ट है यहाँ पे इस एप्लीकेशन में। फाइल मैनेजर, तो आपने इनको ऐसे डाउनलोड करके ऑडियो में अपनी वीडियो एडिटिंग में यूज़ कर सकते हैं। आपने जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे आपने सर्च करना है कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट। ये दूसरे नंबर पे, इसे डाउनलोड करके, ये बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री है जी। डाउनलोड करके इसे यूज़ करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।